हाय फ्रेंड्स, मैं आबिद अंसारी, आप देख रहे हो स्टार बॉडीवर। ये i10 है और ये गाड़ी बहुत ज़्यादा मिसिंग हो रही है। आप देख सकते हैं इसका इंजन बहुत हल रहा है और इसमें पिकअप नहीं है गाड़ी में। मैं इस पर एक्सीलेटर ले रहा हूँ तो ये गाड़ी ठीक से एक्सीलेटर भी नहीं हो रही है। तो मिसिंग की वजह से इसका प्रॉब्लम आ रहा है, पिकअप का इशू है और एवरेज भी नहीं है गाड़ी को। तो इसका सबसे पहले स्पार्क प्लग चेक करेंगे और इसका स्पार्क प्लग का कोड वायर, ये दो चीज़ ज़्यादा करके इसमें जाता है। और सीएनजी फिटिंग है तो स्पार्क प्लग गया होगा इसका, तो स्पार्क प्लग खोलते हैं और इसका कोड वायर भी चेक करते हैं। मैंने अभी इसका स्पार्क प्लग खोल रहा था और ये देख सकते हैं इसका स्पार्क प्लग का जो कोड वायर रहता है वो टूटा हुआ निकला। इसमें स्पार्क प्लग का जो कोड लगती है वो टूट के वहीं रह गया है स्पार्क प्लग में। तो मुझे ये कोड वायर भी रिप्लेस करना पड़ेगा और इसका स्पार्क प्लग, ये दो चीज़ रिप्लेस करते हैं और फिर देखते हैं। तो प्रॉब्लम इसमें है, ये स्पार्क प्लग देख सकते हैं ये ब्लैक हो गया है। एक तीन अच्छा काम कर रहा है और एक बराबर काम नहीं कर रहा है। और इसका कोड वायर भी टूटा हुआ था एक नंबर का। तो कोड वायर टूटने की वजह से ये एक नंबर सिलेंडर इसका मिस फायर था और उसको वजह से पिकअप का इशू आ रहा था इसमें। तो भी इसका स्पार्क प्लग भी हम चेंज करेंगे और इसका स्पार्क प्लग का कोड वायर भी चेंज करेंगे। ये दोनों चेंज कर देते हैं, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो प्रॉब्लम इसका कोड वायर में था, फिर भी मैं इसका स्पार्क प्लग रिप्लेस कर देता हूँ क्योंकि कंडीशन बहुत बेकार हो गया है। तो दोनों रिप्लेस करते हैं। ये सीएनजी गाड़ी है, इसके लिए मैं स्पार्क प्लग इसका एनजीके का डाल रहा हूँ। पहले भी एनजीके का डाला हुआ था और मुझे मिला ये कंपनी का ली वायर का, तो ये मैं इसमें डाल रहा हूँ। लगाओ भाई फटाफट। स्पार्क प्लग कोड वायर रिप्लेस कर दिए हैं। अभी गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और देखते हैं इसका मिसिंग का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। करो स्टार्ट। गाड़ी हो गया स्टार्ट। अभी सीएनजी पे करो। मिसिंग का प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया है। मिसिंग रहने की वजह से इसका पिकअप नहीं दे रहा था, तो इसका कोड वायर टूटा हुआ था। कोड वायर की वजह से मिसिंग प्रॉब्लम आ रहा था। तो अभी हो गया, इंजन भी जो हल रहा था वो भी हलना रुक गया है और फायरिंग भी इसका स्मूथ हो गया है। तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। इसका स्पार्क प्लग चेंज कर दिए और कोड वायर, तो जो भी इसका पिकअप का इशू था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया इसका।